इस वक्त सिंतास मुआहदे की पोजीशन क्या है? भारतीय वजीर खारजा जयशंकर ने तो कहा है कि भारत की तरफ से ये मुआहदा मुअत्तल ही रहेगा। बहुत शुक्रिया जी इमरान याकूब साहब। देखें, इसमें आप ने महल कल या डे बिफोर यस्टरडे अजय बंगा जो इनके प्रेसिडेंट हैं वर्ल्ड बैंक के, उन्होंने भी ये कह दिया है कि मायदे में इस तरह की कोई शिक नहीं है कि यूनिलेटरली इंडिया इसको सस्पेंड नहीं कर सकता या हेल्ड एन अबेंस नहीं कर सकता, और ट्रीटी में भी इस तरह की कोई प्रोविजन नहीं है। लेकिन मेरा ख्याल है इंडिया का जो माइंडसेट है वो शायद किसी मौके की तलाश में जो था कि ऐसा कोई मौका आए और ये पानी वाला मसला जो है इसको मैं जो है उजागर कर दूं कि उनके मुताबिक वो कहते हैं कि हम तो कई बार कह चुके हैं पाकिस्तान को कि ट्रीटी को रिविजिट किया जाए, इसको या रिवाइज किया जाए। तो ये इनका पुराना एक वतीरा है। 1948 में भी इन्होंने पानी बंद किया रावी सतलज ब्यास का और डिस्प्यूट क्रिएट कर दी, और उसके बाद अल्टीमेटली तकरीबन 10 साल लग गए इसको हल करने में, और वो भी वर्ल्ड बैंक की जो है मदाखलत के साथ जो है ये 1960 में ये पानी की कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व हुई और मायदा हुआ। शाह साहब, तो ये मायदा तो परमानेंट है। शाह साहब इसमें अगर 12 जो इसके आर्टिकल है 3 और 4 को अगर पढ़ें तो उसमें ये लिखा है कि इसकी कोई भी जो प्रोविजंस हैं वो अगर चेंज करनी है या तब्दील करनी है या निकालनी है या डालनी है तो वो उनको रेटिफाई करके इसका हिस्सा बनाया जाएगा।